मुझे फ्रेड समझ लिया? ओह, मैं तो भूल ही गई थी। लगता है तुम भी फ्रेड जैसा गेटअप देकर चकमा खा गए गाइस। हाँ, और इस कॉपीकैट गेटअप का रीजन क्या है? मेरे और फ्रेड के झगड़े बढ़ने लगे थे। हालांकि उसमें मेरी गलती कम होती थी और फ्रेड की ज्यादा। फिर भी मुझे लगा कि मुझे कुछ करना होगा। मैंने सोचा फ्रेड को अच्छी तरह समझने के लिए मुझे उसकी हर चीज को समझना चाहिए। तो इसके लिए मैंने ये गेटअप लिया। मतलब झगड़े रोकने के लिए तुम फ्रेड के कपड़े पहनकर फ्रेड बन गई। पर शर्त लगा लो, वो तुम्हें देखते ही गुस्से से भड़क जाएगा। हेलो दोस्तों। हाय फ्रेड, ये देखो, अब मैं तुम्हारी प्रॉब्लम समझ सकती हूँ। अब हमारी फ्रेंडशिप और भी स्ट्रांग हो जाएगी क्योंकि मैं फ्रेड हूँ। डैफ्नी, आज तो तुमने नौटंकी की सारी हदें पार कर दी हैं मिस ड्रामा क्वीन। और ये नौटंकी सबसे मजेदार है। वो तो नाटक कर रहा है। राइट। नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे पता है हर कोई मेरे फैशन और स्टाइल को कॉपी करना चाहता है। मुझे पता है मैं सच में कमाल का हूँ दोस्तों। बस करो। असली फ्रेड को समझने के लिए इस नकली फ्रेड को और क्या करना होगा? अब मेरी तरह इन पर हुक्म चलाओ। करेक्ट, समझ गई। चलो दोस्तों, मस्ती बहुत हो गई। फटाफट वैन में बैठो, हमें रहस्य का दरवाजा तोड़ने भी जाना है। शाबाश। लो, हम पहुंच गए कबाड़ घर। हाँ, और कबाड़ घर में ही फ्रेड को यानी मुझे अपना रहस्य मिलेगा क्योंकि यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा। हम यहाँ रहस्य नहीं, मिस्ट्री मशीन के पार्ट्स ढूंढने आए हैं जो इस शहर में हमें और कहीं नहीं मिल सकते। मुझे लगा कि हम यहाँ रहस्य ढूंढने आए हैं। जल्दी भागो, जल्दी भागो। लो, मिल गया रहस्य। जल्दी भागो रे बाबा। मैं डॉगी नहीं सुपर डॉगी हूँ मिस्टर। टॉमी, स्कूबी डू, कितने सालों के बाद मिले हो? तुम दोनों दोस्त हो? हाँ, हम बचपन के दोस्त थे। पुलिस को ऐसा बहादुर डॉगी चाहिए जो टाइम आने पर शहर के भी छक्के छोड़ा दे। शाबाश बच्चे, मुझे ये वाला डॉगी चाहिए जिसके सामने मक्खी भी पंख नहीं मार सकती। आज से तुम मेरे साथ रहोगे मेरे दोस्त, और आज से तुम्हारा नाम होगा टॉमी, और एक दिन तुम्हें डॉगी नहीं सुपर डॉगी के नाम से जानेंगे मेरे दोस्त। मैं तो एक मक्खी भी नहीं पकड़ सकता। देखो मैं कहां से कहां पहुंच गया। कई मुजरिमों को पकड़ने के बाद मुझे पुलिस वाला पट्टा मिला है जो मेरी आवाज को और भी रौबदार बनाता है। तो तुम मेरी आवाज सुनोगे स्कूबी? मुझे डॉग नहीं सुपर डॉग कहते हैं बच्चों। क्या बात है। आवाज सुनी? अब तक हजारों मुजरिमों को मैं पकड़ चुका हूँ। दुनिया में ऐसी कोई पहेली नहीं बनी जिसे मैं सॉल्व ना कर सकूं। तो स्कूबी, वैसे तुम आजकल क्या कर रहे हो?